কেজরিকে আরো 4 দিনের ইডি হেফাজতের নির্দেশ দিল আদালত। অরবিন্দ কেজরিওয়ালের হেফাজতের মেয়াদ আরো 7 দিন বাড়ানোর আবেদন জানিয়েছিল এনফোর্সমেন্ট ডিরেক্টরেট। তারপরেই দিল্লির মুখ্যমন্ত্রীর ইডি হেফাজতের মেয়াদ আরো 4 দিন বাড়ালো দিল্লির রাউস অ্যাভিনিউ কোর্ট। ইডির হাতে গ্রেফতারি প্রসঙ্গে আবারো মুখ খুললেন দিল্লির মুখ্যমন্ত্রী অরবিন্দ কেজরিওয়াল। আদালতে যাওয়ার পথে কেজরি জানান তার গ্রেফতারি আসলে রাজনৈতিক ষড়যন্ত্র। এর আগে গত 22 মার্চ শুক্রবার রাউস অ্যাভিনিউ আদালতে এনফোর্সমেন্ট ডিরেক্টরেট দাবি করে যে দিল্লির আবগারি কেলেঙ্কারির মূল চক্রী অরবিন্দ কেজরিওয়াল। কেন্দ্রীয় তদন্তকারী সংস্থা আদালতে কেজরিওয়ালের 10 দিনের হেফাজতের আবেদন জানিয়েছিল। তবে দুপক্ষের বক্তব্য শোনার পর দিল্লির মুখ্যমন্ত্রীকে 6 দিনের ইডি হেফাজতের নির্দেশ দিয়েছিল আদালত। আজ রাউস অ্যাভিনিউ আদালতে কেজরিওয়ালের হেফাজতের মেয়াদ আরো 7 দিন বাড়ানোর আবেদন জানিয়েছিল ইডি। দিল্লির মুখ্যমন্ত্রী অরবিন্দ কেজরিওয়াল বৃহস্পতিবার নিজেই আদালতে আবগারি দুর্নীতি মামলার শুনানির সময় লিখিত বক্তব্য পেশ করেছেন। সেখানে তিনি লিখেছেন, আবগারি নীতি মামলায় আমার নাম চারজন সাক্ষী উল্লেখ করেছেন। একজন মুখ্যমন্ত্রীকে গ্রেফতার করার জন্য চারজনের বক্তব্য কি যথেষ্ট? কেজরিওয়াল জানিয়েছেন তিনি ইডি তদন্তের মুখোমুখি হতে প্রস্তুত, কিন্তু আপ দুর্নীতিগ্রস্ত এমন একটি ছবি দেশের মানুষের সামনে তৈরি করা হয়েছে। ये केस पिछले पौने दो साल से चल रहा है। 17 अगस्त 2022 को सीबीआई का पहला केस फाइल हुआ था और 22 अगस्त 2022 को ईसीआईआर फाइल हुई थी। मुझे गिरफ्तार किया गया है, ना तो किसी कोर्ट ने मुझे दोषी करार दिया है और ना ही मेरे ऊपर कोई मुकदमा चला है, ना ही मेरे ऊपर कोई आरोप तय हुआ है और ना ही मेरे ऊपर कोई आरोप लगे हैं। अभी तक इस केस में सीबीआई ने 31,000 पेज कोर्ट में फाइल किए हैं और 294 विटनेस को एग्जामिन किया है। ईडी लगभग 162 विटनेस को एग्जामिन कर चुकी है और 25,000 पेज फाइल कर चुकी है। इन सारे विटनेस और कागजों को मिलाकर मुझे क्यों गिरफ्तार किया गया है? मेरा नाम सीधे सीधे सिर्फ 4 स्टेटमेंट में आता है, उसे मैं आपके सामने रखने की इजाजत चाहता हूँ। কেজরির অভিযোগ, শরৎচন্দ্র রেড্ডি বিজেপি কে 55 কোটি টাকা অনুদান দিয়েছেন। তিনি বলেন, আমার কাছে প্রমাণ আছে, গ্রেফতার হওয়ার পর তিনি তহবিল দান করেছিলেন বলে মানি ট্রেইল প্রতিষ্ঠিত হয়েছে। উল্লেখ্য, শরৎচন্দ্র রেড্ডি হলেন অরবিন্দ ফার্মা লিমিটেডের ডিরেক্টর এবং এই মামলার সহ অভিযুক্ত অনুমোদনকারীদের একজন। মামলার শুনানির জন্য তাকে আদালতের কক্ষে নিয়ে যাওয়ার সময় কেজরিওয়াল সাংবাদিকদের বলেন, এটি একটি রাজনৈতিক ষড়যন্ত্র, জনগণ এর জবাব দেবে। এই সময় আপ মন্ত্রী অতিশী গোপাল রায় এবং সৌরভ ভরদ্বাজ ও মুখ্যমন্ত্রীর স্ত্রী সুনিতা কেজরিওয়াল আদালতের ভেতরেই ছিলেন। আজ আপ নেতা অতিশী সাংবাদিক সম্মেলন করে কেজরি সেই বক্তব্যের বিস্তারিত জানিয়েছেন। মেরা নাম চার জগা আ রহা, সবসে পহলে হ্যায় সি অরবিন্দ। সি অরবিন্দ মনীষ সিসোদিয়া জি কে সেক্রেটারি থে। উনহোনে ইয়ে বয়ান দিয়া কি এক দিন ও মেরে ঘর মে মেরি মৌজুদগি মে उन्हें मनीष सिसोदिया जी ने कुछ एक्साइज के डॉक्यूमेंट हैंडओवर किए। उन्होंने ये नहीं कहा कि कुछ पैसे दिए, ऐसा कोई भी आरोप नहीं है। मैडम, मेरे घर में ढेरों विधायक, मंत्री और अधिकारी आते हैं, उनके सेक्रेटरी आते हैं, वो आपस में खुसर पुसर करते हैं और डॉक्यूमेंट भी एक्सचेंज करते हैं। मुझे क्या पता कि कौन किसको क्या दे रहा है? क्या ये एक बयान एक मौजूदा मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करने के लिए काफी है? मगुंटा श्रीनिवास रेड्डी एमएसआर, ये जगन रेड्डी की पार्टी के सांसद थे। एमएसआर एक दिन 16 मार्च 2021 को 4:30 बजे मेरे दफ्तर आए। इससे पहले उन्होंने 10 दिन पहले मुझे ईमेल लिखी थी, मैं एक सांसद हूं और मुख्यमंत्री से मिलना चाहता हूं। मेरे ऑफिस से उन्हें 10 दिन बाद के मिलने का समय दिया गया। वो 4:30 बजे मेरे पास मिलने के लिए आए। मैं किसी वजह से जल्दी में था तो उन्होंने मेरे से कहा कि मुझे दिल्ली में अपना फैमिली चैरिटेबल ट्रस्ट खोलना है, उसके लिए मुझे जमीन चाहिए। हमने कहा कि जमीन हमारे अंडर नहीं आती है, एलजी साहब के अंडर आती है, आप चिट्ठी दे दीजिए, मैं एलजी को ये चिट्ठी पहुंचवा दूंगा। 16 सितंबर 2022 को उनके घर पे रेड होती है। उनसे पूछा जाता है कि क्या आप केजरीवाल जी से मिले थे?
उन्होंने कहा कि हाँ मैं मिला और मैं केजरीवाल जी से अपनी फैमिली ट्रस्ट के लिए जमीन मांगने के लिए गया था। ये 16 सितंबर 2022 को सेक्शन 17 में जिक्र है। 5 महीने के बाद 10 फरवरी को उनके बेटे को गिरफ्तार कर लिया जाता है। उसके बावजूद वो अपनी स्टेटमेंट पर कायम रहते हैं। जब 5 महीने तक उनका बेटा गिरफ्तार रहता है तो फिर वो टूट जाते हैं। 16 जुलाई उनके पिताजी अपना स्टेटमेंट बदल लेते हैं। 16 जुलाई को वो अपना बयान बदल लेते हैं और 18 जुलाई को उनका बेटा छूट जाता है। उसके बाद उनका कोई स्टेटमेंट नहीं आता। बयान पर बयान हो रहे थे जब तक वो अपना बयान मेरे खिलाफ नहीं दे रहे थे। जैसे ही उन्होंने मेरे खिलाफ बयान दिया, बेटा भी छूट गया और बयान होने भी बंद हो गए और 3 अक्टूबर को माफीनामा भी हो गया। मिशन कामयाब हो गया। इसका मतलब ईडी का मकसद केवल और केवल मुझे फंसाना था। सेक्शन 50 में एमएसआर के 3 स्टेटमेंट हुए, तीनों बराबर हैं। इनमें से एक एक स्टेटमेंट को ही तवज्जो क्यों दी गई? क्या जांच की गई कि इनमें से एक सही है और बाकी दो गलत है? जो 25,000 पेज ईडी ने फाइल किए, उन 25,000 पेज में जो केजरीवाल के खिलाफ वाला स्टेटमेंट है सिर्फ उसको लगाया गया, बाकी दोनों स्टेटमेंट्स दबा दिए गए। आखिर ऐसा क्यों है? कोर्ट के सामने तीनों स्टेटमेंट लाने चाहिए थे ताकि कोर्ट डिसाइड कर सके कि सच्चाई आखिरकार क्या है। तीसरा स्टेटमेंट है उनके बेटे का, राघव मगुंटा। राघव मगुंटा को 16 सितंबर को उसके घर पर रेड होती है और उसका बयान दिया जाता है। 10 फरवरी को उसको गिरफ्तार किया जाता है। उसके बाद उसके 5 बयान लिए जाते हैं। उसमें वो यही बोलता है जो उसने पहले बोला है। 5 महीने तक वो जेल में रहता है। उसके बाद 16 जुलाई को जब पिताजी बयान बदल देते हैं तो 18 जुलाई को उसको छोड़ दिया जाता है। उनके 7 बयान हुए जिसमें से 6 में वो मेरे खिलाफ नहीं बोलते और 7वें में जैसे ही वो मेरे खिलाफ बोलते हैं उसके बाद उनका कोई स्टेटमेंट नहीं होता है। उनको जेल से छोड़ दिया जाता है, उनको माफीनामा दे दिया जाता है। ये जो 6 स्टेटमेंट है ये रिकॉर्ड में नहीं लगाए जाते। चौथा है शरद रेड्डी। शरद रेड्डी के केस में 16 सितंबर में उसके यहां रेड हुई। उसने मेरे खिलाफ कुछ नहीं बोला। 9 नवंबर को उसने मेरे खिलाफ कुछ नहीं बोला। 10 नवंबर को उसकी गिरफ्तारी हो गई। उसके बाद उसके 9 बयान दर्ज किए जाते हैं जिसमें वो मेरे खिलाफ कुछ नहीं बोलता। उसके बाद 6 महीने गिरफ्तार रहने के बाद 25 अप्रैल को वो टूट जाता है और वो केवल इतना कहता है कि मैं विजय नायर के साथ सीएम साहब के पास गया था, सीएम साहब जल्दी में थे तो सीएम साहब ने कहा कि विजय के टच में रहो, विजय अच्छा लड़का है। मैं केवल ये जानना चाहता हूं कि क्या ये 4 स्टेटमेंट एक मौजूदा मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करने के लिए पर्याप्त है। नंबर 2, जो 30,000 पेज फाइल किए गए हैं, ये 30,000 पेज के अलावा 1,00,000 पेज ईडी के दफ्तर में पड़े हुए हैं जो हमारी बेगुनाही साबित करते हैं, जो हमारी बेगुनाही के सबूत हैं। उनको कोर्ट के सामने नहीं लाया गया। शराब घोटाले का पैसा आखिर कहां है? आरोप लगाया जा रहा है कि 100 करोड़ रुपए किसी साउथ लॉबी ने शराब की पॉलिसी बनाने के लिए आम आदमी पार्टी को दिया। यह जस्टिस संजीव खन्ना का ऑर्डर है। इस मौके पर अरविंद केजरीवाल जी ने जो जज साहिबा थी उनको जस्टिस संजीव खन्ना जी का ऑर्डर पकड़ाया। जस्टिस संजीव खन्ना के ऑर्डर में पेज 22 के पैराग्राफ 12 में कहा गया है कि 100 करोड़ रुपए रिश्वत का मामला डिबेट के लायक है। इट इज डिबेटेबल। इसका मतलब है कि रिश्वत का मामला संदेह में है। इसका मतलब इस रिश्वत के मामले का कोई भी सबूत नहीं है। असली शराब घोटाला शुरू होता है ईडी की जांच के बाद। जब ईडी की जांच शुरू होती है, ईडी की जांच के 2 मकसद थे। पहला मकसद था आम आदमी पार्टी को क्रश करना, आम आदमी पार्टी को भ्रष्टाचारी साबित करना।
खुद फैलाना कि आम आदमी पार्टी ने शराब घोटाला किया है। ईडी का दूसरा मकसद था इसके पीछे एक एक्सटॉर्शन रैकेट चलाना जिसके जरिए वो पैसा इकट्ठा कर सके। शरद रेड्डी के केस में शरद रेड्डी को जमानत दो कारण से मिली। सबसे पहले शरद रेड्डी ने मेरे खिलाफ बयान दिया और शरद रेड्डी ने गिरफ्तार होने के बाद 55 करोड़ रुपए का चंदा भारतीय जनता पार्टी को दिया। गिरफ्तार होने के बाद 55 करोड़ रुपए के बॉन्ड शरद रेड्डी ने खरीदे और उसके बाद उसे जमानत मिल गई। इससे मनी ट्रेल साबित हो जाता है। गिरफ्तार होने के बाद उसने 55 करोड़ रुपए का चंदा भारतीय जनता पार्टी को दिया। भारतीय जनता पार्टी में यह पैसा सीधा तौर पे उनके अकाउंट में गया। इससे मनी ट्रेल साबित होती है। यही पूरी जांच का मकसद था कि एक तरफ आम आदमी पार्टी को क्रश करना, एक स्मोक स्क्रीन क्रिएट करना और पीछे से एक्सटॉर्शन करना। ये बयान आज दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने राउज एवेन्यू कोर्ट में दिया। সংবাদ এই পর্যন্তই, ফিরছি পরবর্তী অন্যান্য আপডেট নিয়ে। ধন্যবাদ।